अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप लोग देख रहे हैं एक्सपर्ट मोबाइल मैडिक। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। हमारे पास ये सैमसंग का एक मोबाइल है जिसका पैनल बुरी तरह से टूटा हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में, मोबाइल की ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड बिल्कुल टूट के बाहर निकल गई है, बल्कि इसका होम बटन भी इसके अंदर नहीं है। हमेशा की तरह सबसे पहले हमने मोबाइल के अंदर जो सिम कार्ड हो, मेमोरी कार्ड हो, बैटरी, वो हमने निकालनी होती है। इसमें सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड नहीं है तो बैटरी हमने निकाल ली है। अब इसका जो पैनल है ना, ये फ्रंट पे इसकी एक स्ट्रिप होती है, इसकी बैक साइड पे बिल्कुल यहाँ पर हमने इसका ना जैक निकालना है। पहले इसको उतारना है। अब इसका जो जैक है ना नीचे, उसको इसके पीसीबी से निकालना है इस तरह से, ताकि पीसीबी के पॉइंट ना ख़राब ना हो। अब इसका पैनल ना आसानी से उतर जाएगा जो फ्रंट साइड है। अब इसको उतारते वक्त इतना ज़्यादा केयर करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये पहले ही टूटी हुई है। इसकी स्क्रीन एलसीडी, हमने पूरा पैनल ही चेंज करना है, कौन सा अकेला टच ही चेंज करना है। तो आप इसको किसी भी नोकदार चीज़ से ना ऊपर की तरफ उखाड़ सकते हैं, हीट गन से भी उतार सकते हैं। बाकी वैसे भी ये आसानी से उतर जाती है। इसको उतारने के बाद जो सबसे अहम काम होता है ना हमारा, वो होता है इसकी सफाई का। इसको जितनी अच्छे से हम साफ़ करेंगे ना, इसमें बाद में लगने वाला पैनल उतनी ही ज़्यादा फिटिंग में आएगा। अब बहुत सारे मेरे जो भाई हैं ना, वो इसको ना साफ़ नहीं करते अच्छे से, बस ऐसे ही मोटा मोटा सा साफ़ करते हैं और पैनल लगा देते हैं। तो उससे ना पैनल की फिनिशिंग अच्छे से नहीं आती। पैनल की लाइट्स जो होती हैं वो बाहर नज़र आती रहती हैं। आप किसी भी नोकदार चीज़ से, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ, बॉर्डर सा बना होता है, इस बॉर्डर से आपने सफाई करनी होती है। ये एक बॉर्डर सा बना होता है कॉर्नर पे, मतलब नज़र आ जाता है बंदे को ना आसानी से। ये मैंने साफ़ कर लिया है, आपको दिखाता हूँ। ये देखें, बिल्कुल इसके जो किनारे हैं ना बॉर्डर, वो मैंने साफ़ कर लिए हैं, ताकि जो बाद में मैं पैनल लगाऊँ ना, वो इसमें फ़िट आ जाए। बटन जो इसका होम बटन भी नहीं है इसमें। सबसे पहले हम इसका होम बटन लगाते हैं, आपको दिखाता हूँ मैं। ये बटन देख रहे हैं, जिस तरह ये होता है कीपैड मोबाइल के अंदर प्रेस होने वाला, ये होती है स्ट्रिप सी बनी होती है, बिल्कुल कर्व से बनी हुई, जो प्रेस होती है नीचे की तरफ। ये मैं इसको ट्यूज़र की मदद से लगा देता हूँ, टेप के ऊपर लगाने के बाद ना, ताकि आसानी से ये चिपक जाए। और बिल्कुल बराबर जगह पे लगाना है। इसको प्रेस करके देखता हूँ, बिल्कुल प्रेस हो रहा है और बिल्कुल ऊपर है, साइडों पे नहीं है। ये साइड में ये बटन होगा इसके बैक वाले दोनों, एक बैक वाला और एक हो कस्टमाइज मेन्यू वाला। ये ये हमने लिया है न्यू पैनल इसी मोबाइल का। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, न्यू पैनल भी लिया है और इसके साथ हमने इसका होम बटन भी लिया है, क्योंकि पहले इसका होम बटन नहीं था। ये जो स्ट्रिप है, ये आप बैक साइड पे इसकी देख रहे हैं। ये स्ट्रिप जो है, इसको हम टेप की मदद से ना इसको पक्का कर लेते हैं एलसीडी के साथ ही, क्योंकि बाज़ दफ़ा ये पैनल किसी वजह से उतारना पड़ता है ना, तो ये जो स्ट्रिप होती है ना, ये इस पर ग्लू लग जाती है, तो ये टूट जाती है, बहुत जल्दी टूट जाती है ये। इसलिए इसको हम ना टेप की मदद से लगा देते हैं। और बाज़ दफ़ा मोबाइल गिरने से ना मोबाइल में लाइनें आ जाती हैं ऊपर से नीचे की तरफ, वर्टिकल जो लाइनें होती हैं ना, वो भी अक्सर स्ट्रिप की वजह से ही बनती हैं मोबाइल में। तो पहले हम इसको एक दफ़ा लगा के देखते हैं कि पैनल हमारे सही फिटिंग में आता है या चलता है या नहीं, इसको चेक करते हैं। देखें, स्ट्रिप एक साइड से मैंने नीचे की तरफ इसको लगा दी है बैक साइड पे, और स्क्रीन में भी इसकी फिटिंग माशाल्लाह ठीक आ रही है, बिल्कुल सही आ रही है। अब इसका जो बटन है, होम बटन, ये वीडियो मुझसे थोड़ी सही नहीं बनी, मैं आपको सही दिखा नहीं सका। ये बटन है टच की बैक साइड से आपने डालना है, फ्रंट साइड से कभी नहीं डालता, क्योंकि बटन के साइडों पे ना कर्व से बने होते हैं, वो पैनल की बैक साइड से इन होता है इसके अंदर। ठीक है, अब देखें, ये फिटिंग सही हो गई है। स्ट्रिप जो है वो लगा देनी है वैसे ही पीसीबी के अंदर। ये देखें वीडियो में, ये एक हल्का सा साउंड देती है, वो साउंड मतलब कटक सा होकर ना बंद हो जाती है, तो पता चल जाता है कि ये सही लग चुकी है। अब इसमें हम डालते हैं बैटरी, करते हैं इसको ऑन, और इसका जो टच है ना उसको चेक करते हैं, और डिस्प्ले में देखते हैं कोई लाइन, कोई धब्बा, कोई लाइट वगैरह तो नहीं है, कोई दाग दूग तो नहीं बना हुआ। मेरे ख्याल से मोबाइल की ना बैटरी भी डाउन है, क्योंकि काफ़ी दिनों से पड़ा है, बंद हो गया है। अब इसको हम लगाते हैं चार्ज पे लगा के फिर इसको करते हैं हम ऑन करके इसका टच वगैरह भी चेक करते हैं। और सैमसंग के जो मॉडल है ना, उनका मैं आज आपको एक कोड भी बताऊंगा, उनका टच चेक करने का, उनके कैमरे, उनका रिसीवर, उनका मतलब डिस्प्ले, माइक, होम बटन वगैरह, ये कोड है, देख लें दोस्तों ध्यान से। सैमसंग के मोबाइलों का खासकर *#0* ये कोड मिलाएंगे, एक मेन्यू आपको शो होगा, इसमें आप इसका टच जो है वो चेक कर सकते हैं, और इसकी जो है डिमिंग वगैरह वो चेक कर सकते हैं। देखें, ये टच मैंने सारे कॉर्नर पे, जब जब ये मुकम्मल होता है ना, फिर ये ऑप्शन सामने से हटता है, अदरवाइज़ ये नहीं हटता।
बाकी टच हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही लग चुका है। अब हमने इसको ना इसी के ऊपर करना है पक्का, अपने पैनल को करना है फिट। तो स्ट्रिप निकालते हैं, इसकी बैटरी निकालते हैं और हम इसके ऊपर लगाएंगे ग्लू। अब इस पे हमने ना दोस्तों लगानी है ग्लू और इसको पैनल को करना है इसके अंदर पक्का। तो देखें दोस्तों, इसका जो कैमरा है इसमें भी डस्ट थी, तो ये बहुत बहुत बड़ी ट्रिक्स है, ये आपको कोई नहीं बताएगा। इस तरह आप जिस कैमरे में भी मट्टी हो तो टेप लगा के झटके से ऊपर की तरफ खींचेंगे तो कैमरे के ऊपर लगी हुई जो मट्टी होगी जितनी भी वो साफ़ हो जाएगी बहुत ही आसानी के साथ। तो ये आपको एक ग्लू मिलेगी जो मेरे पास है E8000 मॉडल की, ये ट्रांसपेरेंट होती है, इसमें E7000 इस तरह की और भी होती हैं, वो ब्लैक कलर में होती हैं। अगर आप बिगनर हैं तो आपके लिए ये बेस्ट है। वैसे ये किसी भी कलर का मोबाइल हो, थोड़ी बहुत बाहर निकल भी आए ना तो इसका इशू नहीं होता, ये ट्रांसपेरेंट होती है बिल्कुल सफ़ेद कलर में, इसका अपना रंग नहीं होता। अब ये आपने हल्की हल्की जो लेयर है ना, ये आपने मोबाइल के बॉर्डर के ऊपर लगानी है, बिल्कुल हल्की हल्की, बहुत ज़्यादा भी नहीं लगानी, बहुत कम भी नहीं लगानी कि पैनल उखड़ जाए, और ऑलमोस्ट चारों साइडों पे लगानी है। ये सेंटर पे नहीं लगानी है, सेंटर पे मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि इस मॉडल की ना जो पुराने मॉडल है इनकी फ़िटिंग सही नहीं होती, इसलिए मैंने सेंटर पे लगाई है। अदरवाइज़ आपने सेंटर पे नहीं लगानी क्योंकि वो LCD नीचे चिपकी रह जाती है, जब उसको उतारना पड़े तो सिर्फ टच ऊपर से उतरता है, उसकी मुकम्मल LCD नीचे नहीं आनी। अब इसकी जो देखें स्ट्रिप ध्यान से आपने गुजारनी है, सही गुजर गया है। फिटिंग देखें माशाल्लाह हमारी सही आ गई है। अब इसको आपने ना इधर ही पक्का करना है। ये देखें पैनल हमारा बिल्कुल सही बैठ चुका है, बटन वाली जो साइड है वो पूरी तरह से प्रेस नहीं हो रही। स्ट्रिप हम इसकी कर लेते हैं बंद दोस्तों। तो स्ट्रिप पे इसकी बंद करने के बाद ना ये ऊपर लॉक भी इसका हम लगा देते हैं एक ही दफ़ा, और बैटरी भी इसमें डाल देते हैं, बैग भी कर लेते हैं बंद। अब देखें नीचे वाली जो साइड है ना वो बटन की वजह से सही नहीं बैठ रही, क्योंकि बटन के ऊपर पेपर सा लगा हुआ है और बटन पूरी तरह पैनल में से बाहर ऊपर की तरफ नहीं आ रहा। अब देखें दोस्तों, बटन हमारा बिल्कुल सही आ चुका है, और जो टच है ना, टच को हमने नीचे बैठाना है इसकी केसिंग के अंदर पूरी तरह से। तो आपने कोई भी सादा से रबड़ ले लेने हैं और रबड़ इसके ऊपर आपने ना चढ़ाने हैं, जिस तरह से देखें मैं चढ़ा रहा हूँ इसके ऊपर रबड़, ताकि हमारा जो टच है ना वो पूरी तरह इसके अंदर बैठा रहे। इस पर आप टेप भी लगा सकते हैं, ठीक है, वो जो टेप होती है आम जो मेडिकल स्टोर पे इस्तेमाल होती है, कभी आपको वो भी दिखाऊंगा। देखें इस तरह से दोस्तों आपने ना रबड़ चढ़ा लेने हैं इसके ऊपर सारे, ताकि जो इसका है ना पैनल वो पूरी तरह इसमें बैठा रहे। और ग्लू को सूखने के लिए चाहिए मेरे दोस्तों टाइम। अब इसको हम ना खुश्क होने के लिए कुछ देर के लिए रख लेते हैं। मोबाइल को मैंने ऑन किया है, टच चेक किया है, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल वर्किंग में है। अब इसको ना हमने खुश्क होने के लिए रख देना है। तकरीबन इसको सही खुश्क होने के लिए ना मतलब 4 से 6 घंटे का वक्त चाहिए होता है दोस्तों। कीज़ भी इसकी बिल्कुल ओके हैं, हमने तसल्ली कर लिया। अब दोस्तों इसको हम ना खुश करने के लिए रख देते हैं। अच्छा दोस्तों, आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, वीडियो के मतलब कहीं पे भी किसी भी चीज़ की समझ अगर आपको ना आए तो आप बिला झिझक कमेंट कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं, मैं स्पेशल आपके लिए वीडियो बना दूंगा दोस्तों। आप वीडियो देखते हैं, वीडियो को लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, ना को कमेंट करते हैं। बड़ी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ मैं यार, आप चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए, और कहीं पे भी समझ ना आए तो आप पूछ लिया कीजिए दोस्तों। ये देखें अब इसी वीडियो में आपको ना मैं साइडें मैंने साफ़ की हैं, देखें कहीं से भी हमारे पैनल की लाइट जो है ना बाहर नज़र नहीं आ रही, बल्कि इस तरह से माशाल्लाह फिट हुआ है कि पता भी नहीं चल रहा कि पैनल इसका हमने चेंज किया या नहीं। अब इसी वीडियो में आपको ना पैनल मतलब इसके ऊपर ग्लास लगाना भी सिखाता हूँ दोस्तों, और गिलास में अगर कोई बबल बने ना वो रिमूव करना भी मैं इंशाल्लाह आपको सिखाऊंगा अगर कोई बबल बना तो। स्क्रीन को दोस्तों कर लेना है साफ़। अब इसके ऊपर मैं लगाता हूँ ग्लास। ग्लास देखें साइडों पे बिल्कुल बिल्कुल भी आपने ना इसको बराबर सा रखना है। बराबर रखने के बाद सेंटर से ना देखें इस तरह उंगली से आपने नीचे की तरफ इसको डाउन कर देना है, तो पूरी तरह से जो है ना हमारा ऊपर ग्लास फिट होके लग जाएगा। अब देखें इसमें बबल सा बन गया है। अब इस बबल को हमने ख़त्म किस तरह से करना है, एक साइड से ना इसकी हवा निकालनी है किसी भी नोकदार चीज़ से। देखें ज़रा दोस्तों गौर से देखिएगा, हल्का सा ऊपर करना है। ये देखें दोस्तों बबल हमारा निकल गया, और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से हमारा जो ग्लास है ना वो ऊपर लग चुका है। देखें दोस्तों बिल्कुल ओके है हमारा टच भी, LCD भी, और देखें क्या से क्या हो गए देखते देखते वही बात बनी है दोस्तों, टच बिल्कुल ओके है। इस तरह से आप किसी भी मोबाइल का जो है ना पैनल बहुत ही आसानी के साथ चेंज कर सकते हैं दोस्तों। मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और कहीं पे भी किसी चीज़ की समझ ना आ रही हो तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। अल्लाह हाफिज़। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।